हाय गाइस, मैंने एक बोट बनाया है जो कि इलेक्ट्रिक है और ये वर्किंग भी है और इसका फैन बहुत ही तेजी से घूमता है और यहाँ पे एक पावरफुल बैटरी भी है और ये पूरा पीछे से फोम से बना हुआ है। यहाँ पे कुछ 4 टूथपिक्स है ताकि कुछ लगे तो पंखे को कुछ ना हो और ये कुछ तैरेगी लाइक दिस और ये नीचे से थोड़ा टच भी होता है ताकि पानी से थोड़ा टच होके ऐसे तैरे। अगर मेरा बोट अच्छा लगा हो तो लाइक एंड सब्सक्राइब प्लीज़, और अगर मेरा वीडियो अच्छा लगा तो कमेंट भी कर देना। ओके बाय।